चीकू खरगोश और गाजर का चक्कर। जंगल में एक छोटा, नटखट और गजब का चालाक खरगोश रहता था जिसका नाम था चीकू। चीकू को गाजर से इतना प्यार था कि वो सपनों में भी गाजर खाता और सुबह उठकर तकिया चबाया करता। उसकी गाजर के लिए दीवानगी ऐसी थी कि वो जंगल के हर कोने में खुदाई कर चुका था, कहीं तो कोई गाजर छिपी होगी। लेकिन अब जंगल की सारी गाजरें खत्म हो चुकी थीं। एक दिन चीकू को खबर मिली, पास के गांव में किसान मिश्रा जी ने इतनी सारी गाजरें उगाई हैं कि अगर हाथी भी खाए तो साल भर खत्म न हो। चीकू की आंखों में चमक आ गई। उसने कान खुजाते हुए कहा, गाजर चोरी मिशन शुरू किया जाए। गुप्त ऑपरेशन गाजर एक्सप्रेस। रात के अंधेरे में चीकू ने काले चश्मे, टोपी और नकली मूंछ लगाई ताकि कोई पहचान न सके। हालांकि वो अब भी वैसा ही दिख रहा था, बस थोड़ा स्टाइलिश लग रहा था। धीरे धीरे वह खेत की बाड़ फांदकर अंदर घुसा। गाजरें देखकर उसकी आंखों में प्यार तैर गया। हाय गाजर, तुम्हें देख के भूख से ज्यादा इश्क महसूस हो रहा है। दटेर गया। चीकू ने 1, 2, 3 और फिर 5 गाजरें खींच लीं। पर जैसे ही छठी गाजर खींची, धपाक, वो एक जाल में फंस गया। गिरफ्तारी का डर चीकू जोर जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ, मैं मासूम हूं, मैं तो बस टेस्टिंग कर रहा था। सुबह किसान मिश्रा जी आए और बोले, अबे ओ कान वाले लुटेरे, फिर आ गया तू। कल चप्पल ले गया था, आज गाजर। चीकू ने मासूमियत से कहा, वो तो मुझे लगा वो लंबी चीज गाजर है, गलती से चप्पल निकल गई। किसान को हंसी आ गई। उसने चीकू को जाल से बाहर निकाला और पूछा, इतनी भूख लगी थी तो मांग लेता, चोरी क्यों? चीकू बोला, माँ ने सिखाया था, मांगने से इज्जत घटती है। लेकिन अब समझ में आया, चोरी से तो इज्जत हवा हो जाती है। चोर से चौकीदार तक का सफर। मिश्रा जी बोले, तू सच्चा लग रहा है, चल रोज आ जाया कर, थोड़ी सी गाजर ले जाना, लेकिन बिना चोरी के, और बदले में कौवों को खेत से भगाया कर। चीकू ने झट से सलामी दी और बोला, आपका गाजर सेना का सिपाही हाजिर है सर। अब रोज चीकू आता, गाजर खाता और बदले में खेत की रखवाली करता। कभी कभी खुद किसान जी भी चीकू के साथ गाजर खाते और जौक सुनाते। एक दिन कौआ आया तो चीकू ने उसे गाजर फेंककर मारा और बोला, अबे, ये मिश्रा जी का खेत है, तेरी मम्मी की छत नहीं। कहानी की सीख, ईमानदारी से जो मिले उसमें स्वाद भी होता है और सुकून भी। चोरी की गाजर पेट तो भर सकती है, लेकिन दिल नहीं। हिधा।